खांसी के लिए घरेलू उपाय। शहद और अदरक। 1 चम्मच शहद में अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लें। हल्दी वाला दूध। गर्म दूध में हल्दी मिलाकर सोने से पहले पिएं। भाप। गर्म पानी से भाप लें, बलगम हटाने में मदद मिलेगी। तुलसी और काली मिर्च। तुलसी के पत्ते और काली मिर्च का काढ़ा बनाकर पिएं। ये उपाय खांसी से राहत दिलाने में मददगार हैं।